हेलो दोस्तों ये गाड़ी आई है मुजफ्फरनगर की निकली हुई गाड़ी है, मेरे पास आई है। कस्टमर का कहना है कि मुजफ्फरनगर वालों ने बोला है कि ये इंजन की आवाज़ है और बाद में ठीक करा लेना, दूसरी सर्विस है आज इसकी। तो जिस समय गाड़ी को स्टार्ट करते हैं उस समय अगर रेस देते हैं तो इंजन में से गड़गड़ की आवाज़ आती है। फ़िलहाल तो नहीं आ रही है क्योंकि फ़िलहाल मैंने रैम पे लगाई है गाड़ी को, इस वजह से नहीं आ रही है। अगर चला के देखें तो जब स्टार्टिंग की जो रेस होती है उसमें गड़गड़ की आवाज़ करने लगती है गाड़ी। ये मैं आपको दिखाऊंगा क्यों कर रही है। तो ये पूरा इंजन जो है दोस्तों हिल रहा है, जो इसमें 3 बोल्ट लगे हुए रहते हैं इसके फाउंडेशन को रोकने के लिए, वो पूरा हिल रहा है। तो उसकी वजह से ये गाड़ी आवाज़ करती है। और उन लोगों ने बोल दिया कि आप जो है अगली बार कराना इसके क्लच में से या इंजन में से आवाज़ बता दी उन लोगों ने। कस्टमर ने आते ही मुझे बोला कि आपको क्लच खोलना है, इसका क्लच की आवाज़ है। लेकिन क्लच की नहीं, ये बोल्ट सभी इसके लूज पड़े हैं। जितने भी इंजन के बोल्ट है ये सभी लूज पड़े हैं, जिन पे चेचिस में इंजन टंगा हुआ होता है। और उसी वजह से ये गाड़ी गड़गड़ की आवाज़ कर रही थी। और कुछ चीज़ें इसकी ख़राब भी हो गई है, जैसे चैन के नीचे रबड़ लगती है चेचिस में, वो ख़राब हो गई है इसकी। इंजन हिलने की वजह से चैन उससे टकराई है बार बार। इसके सभी एक एक बोल्ट लूज़ था दोस्तों। तो अगर आप टीवीएस की एजेंसी में काम करते हो या कहीं भी काम करते हो एजेंसी में, तो कंपनी से भी इंजन के बोल्ट लूज़ आ जाते हैं। इन चीज़ों को आपको ज़रूर चेक करना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।